वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आप लोग देख सकते हैं अभी-अभी एनटीपीसी द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें उन्होंने बताया है कि कब लेवल 4 और 6 का एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट 30 जुलाई 2022 और ये एकदम ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग 30 जुलाई को हो जाएगा इन लोगों का एप्टीट्यूड टेस्ट। तो इस आधार पर अब लेवल 2, 3, 5 वालों को भी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि उनका भी अब जल्द ही टेस्ट हो सकता है टाइपिंग वाला। तो उन लोगों का जहाँ तक लगता है कि अगस्त लास्ट तक उन लोगों का भी टाइपिंग टेस्ट करा दिया जाएगा और रिजल्ट भी 2-3 दिन के अंदर दे दिया जाएगा। कि बहुत रेलवे बहुत तेज़ी से कार्य कर रहा है क्योंकि उनको ये वैकेंसी हर हाल में इस साल के लास्ट तक क्लियर करना है। उसके बाद फिर अगली वैकेंसी भी निकालनी है, इसलिए सभी लोग ध्यान से लगे रहें। इन टीवीसी 2, 3, 5 वाले जिनका अच्छा मार्क्स है वो लोग लगातार टाइपिंग प्रैक्टिस करते रहें क्योंकि अगस्त लास्ट तक टाइपिंग हो जाएगा इस बार। थैंक्स फॉर वॉचिंग।